ये आप लोग चेक करो, ऐसा कुछ है इसका सेंसर। कपलर लगा हुआ है, एकदम प्रॉपर प्लग एंड प्ले वाला काम है। तो हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। और हम आ चुके हैं अभी ओम टीवीएस की वर्कशॉप में, जो कि है ओखला में। और यहाँ पे अपनी बाइक का चेंज होने वाला है गियर सेंसर। मैंने आपको पहले भी एक सैम्पल वीडियो में दिखाया था कि हमारी बाइक का गियर सेंसर फेल हो गया। तो ओम टीवीएस से हम काफ़ी ज़्यादा मतलब राइड्स वगैरह अपनी कल्ट की ज्वाइन करते, तो इनसे अच्छी खासी मेरी बातचीत है। तो उसके थ्रू ही मैंने अपना वारंटी के अंदर ही, क्योंकि बाइक अभी एकदम वारंटी के अंदर है, तो उस वजह से हमारा जो गियर सेंसर है वो एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट चेंज हो रहा है। बाकी मैं अभी आपको गियर सेंसर भी दिखाता हूँ कैसा दिखता है इसका। ये आप लोग चेक करो, ऐसा कुछ है इसका सेंसर। कपलर लगा हुआ है, एकदम प्रॉपर प्लग एंड प्ले वाला काम है। कोई इसके अंदर ज़्यादा वायर क्या मतलब ज़्यादा क्या, एकदम जेन्युइन एसेसरीज है, तो वायर कटिंग का तो कोई बात ही नहीं है इसके अंदर की होगी। तो भाई ये है पुराना सेंसर, एकदम गर्म हो रखा है अभी, जो कि इंजन में से ही निकला है, गियर बॉक्स में से ही। 19 अप्रैल 2022 की मैन्युफैक्चरिंग है इसकी। तो ये था सेंसर जो दिक्कत दे रहा था। अब सेंसर बदल दिया है, तो उम्मीद है दिक्कत नहीं आएगी इसके अंदर। तो भाई यहाँ पे जो अपनी चेन है वो भी एक बार सेट कर रहे हैं कि इसके अंदर जो चेन नॉइज़ है वो थोड़ी सी ख़त्म हो जाए। और साफ़ भी नहीं थी चेन, गंदी थी मेरी बाइक की काफ़ी, तो वो भी क्लीन भी कर देंगे साथ के साथ। तो भाई यहाँ पे अपना सेंसर हो गया चेंज। ये जो आपको दिख रही है ना जगह, यहाँ पे लगा है बिल्कुल सेंसर इस जगह पे। गर्म है अभी काफ़ी इंजन, इसमें मेरा हाथ ही लगा रहा। और उसके अलावा अभी हम चेन क्लीन भी करवा लेते हैं। यहाँ पे आप देखो कितना गंद जमा हुआ है इसके अंदर चेन वाली जगह पे। तो भाई ये अब बाइक चलेगी तो गंदी तो होगी ही। बाकी काफ़ी बढ़िया है ओम टीवीएस का कि इन्होंने, जैसे ही मैंने बोला कि सेंसर की दिक्कत आ रही है, इन्होंने 2 दिन के अंदर अंदर सेंसर अरेंज करवा दिया था। संतोष भैया ने भी एकदम सपोर्ट किया कि लो भाई सेंसर की दिक्कत है, हम करवा देंगे फटाफट अरेंज, कोई बात नहीं। और साथ के साथ अभी चेन भी गंदी थी, तो इसलिए मैं चेन भी पूरी क्लीन करवा रहा हूँ यहीं से पूरी खुलवा के। तो भाई यहाँ पे आप लोग चेक करो, जो इसके स्प्रॉकेट के जो टीथ है वो एकदम चिकने हो रखे हैं। और इसीलिए क्योंकि हमारी जो ये चेन है एक लूप नहीं रहती थी, क्योंकि मैं थोड़ी सी लगर्जी बदल देता था। और ये जो आपको दिख रहा है ना ऊपर, ये जो चीज़ है ये है अपना गियर सेंसर, जो कि फेल हुआ था, ये चेंज हो गया अभी वारंटी के अंदर ही। तो यहाँ पे इसकी जो चेन है ये डीजल से साफ़ होती है। तो भाई यहाँ पे अपनी चेन हो चुकी है पूरी की पूरी साफ़। एक बार आप बाइक देख लो, इसके ऊपर लिफ्ट के ऊपर चढ़ी हुई है। यहाँ पे सेंसर भी अपना चेंज हो गया है और चेन पूरी की पूरी क्लीन हो गई है। आप देख लो कैसे चमक रही है। अब इसके ऊपर लूप करेंगे और उसके बाद फिर इसको पैक करके एक बार चेक कर लेंगे कि और कोई सेंसर में दिक्कत तो नहीं है। और उसके बाद फिर हम निकलेंगे सीधा घर की तरफ। सारा काम अपना कंप्लीट हो जाएगा थोड़ी देर में ही, और 5-7 मिनट की बात है। एक बार संतोष जी बाइक चला के भी देख लेंगे कि सही है कि नहीं है। तो भाई यहाँ पे अपनी बाइक आ गई है लिफ्ट से नीचे, जो ये लिफ्ट ऊपर चढ़ी हुई थी इससे नीचे आ गई है। और अब इसको थोड़ा बहुत टेस्टिंग के लिए लेके जा रहे हैं ऊपर कि कैसी है चलने में। इसके अंदर अभी हमने OBD का ये भी लगाया बोर्ड जो होता है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये OBD सेंसर होता है, मतलब ये OBD स्कैनर होता है। क्या बढ़िया आवाज़ आती है यार अपनी बाइक की। तो ये OBD सेंसर होता है, जो इसकी जो डिक्की के अंदर मैंने आपको बताया था ना OBD पोर्ट, उसके अंदर अटैच हो जाता है। तो उसके बाद फिर टैब के अंदर सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आती है कि क्या कोई प्रॉब्लम है इसके अंदर या क्या नहीं है। तो उससे पता चल जाता है कि भाई अपना गियर सेंसर अभी अभी चेंज हुआ था और उसको उन्होंने एक्टिव कर दिया। मतलब वो बताता है कि इसके बाइक के अंदर गियर सेंसर चेंज हुआ है।
OBD पोर्ट अपने आप ही स्कैन करके बता देता है। तो इन्होंने उसको क्लियर कर दिया कि हाँ भाई ये हमने खुद ही चेंज किया, इसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसे करके। तो भाई यहाँ पे आप लोग वर्कशॉप चेक कर लो, क्या बढ़िया बना रखी है इंटीरियर वालों ने। ये वाली जो वर्कशॉप है यहाँ पे रॉनिन की सर्विस नहीं होती, रॉनिन की सर्विस होती है बेसमेंट में। रॉनिन, iQube और अपनी RR310, इन तीनों बाइक्स की सर्विस नीचे होती है, वहाँ पे उनके लिए अलग से सेक्शन है। ये बाकी जो बाइक्स होगी जैसे एंटॉर्क हो गई, रेडर हो गई, जुपिटर होगी, इन सब के लिए होती है। तो ये है अपना होम TVS, यहाँ खड़ी है सारी बाइक और यहाँ पे हमने इसका सारा काम करवा लिया है। बाइक मैंने चला के भी देख ली, एकदम ओके चल रही है, कोई दिक्कत नहीं आ रही बाइक के अंदर। और प्रॉपर इसका गियर सेंसर चेंज हो गया है और साथ के साथ चेन भी हमने क्लीन और लूप करवा ली है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही रखेंगे गाइस, मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक यू सो मच।